Dry cough and cold के best home remedies. Bitch, हनी जिंजर थ्रोट सूद करता है. हनी और जिंजर इन्फ्लेमेशन कम करके ड्राई कॉफ में इंस्टेंट रिलीफ देते हैं. 2. हल्दी मिल्क रात को जरूर पिएं. हल्दी दूध थ्रोट ड्राइनेस और इरिटेशन को काम करता है. 3. तुलसी काढ़ा इम्यूनिटी बूस्ट. तुलसी, अदरक, काली मिर्च का काढ़ा कोल्ड और कॉफ दोनों में फायदेमंद होता है. 4. स्टीम नोज एंड थ्रोट ओपन होता है. गरम स्टीम से ब्लॉकेज और ड्राइनेस दोनों कम होते हैं. 5. मुलेठी इंस्टेंट थ्रोट कंफर्ट. मुलेठी चूसने से खांसी सॉफ्ट होती है और बर्निंग सेंसेशन दूर होता है. घर के नुस्खे नेचुरल रिलीफ. सब्सक्राइब फॉर मोर हेल्थ टिप्स.